टीम जो पीछे खड़े हैं सब, टीम को क्या पूरे परिवार को बधाई। हम सब लोग एक परिवार से हैं और 200 एपिसोड तक पहुंच गए। उम्मीद करते हैं आगे बहुत लंबी यात्रा होगी। तो मेरी तरफ से मेरे परिवार को और मेरी पूरी टीम को, क्यू रिश्तों में कट्टी वट्टी की टीम को बहुत बहुत बधाई। जो पूरा जो And I think hats off to everyone in the team. We have stuck together for last 1.5 year. We've all faced crisis with pandemic and everything, and with a lot of difficulties. But with the support of everyone on the team, the technician, the crew, the actors, the producer, everyone, we've come this far. And I think hats off to everyone for that. And I give credit to, of course, like I said, these are binding factor for all of us. So Arjun ko credit goes completely. And all of you guys, actors who are here, you guys are fabulous. It's a great journey for me also. I've learned a lot, and it's fun to work with everyone around. So some people are here, some people are not here. So luck to all. Thank you. First of all, thank you so much. As obviously being said, sir already bol chuke hain and Siddhant bhi bola ki it was a lovely journey. Of course it was. And abhi bhi aisa lagta hai that we have just started. I don't know what is this. It's the new feeling, how to chase it further and how to follow it further. But then I think bahut hi aisa lagta hai jaise humne abhi 1-2-3 mahine pehle hi show ki shuruaat ki hai. Abhi bhi freshness hai show mein bhi, hamare rishton mein bhi. Aur bahut choti choti baatein hain jo I think has completed me in this show. Getting attached with not I would say as a producer and as a director Mr. Arvind Babbal, but I think as a person with Arvind Babbal I feel complete to be a part of this journey. And I think main obviously aap sab jante hain ki I'm not a mother yet, but Rishi Roli ke maa banne ke baad mujhe lagta hai ki mujhe maa banna behad acha lagega and I would want to be a mother soon. And yes, of course I would want to thank all the team, the entire team, because ek do logo se puri journey complete nahi hoti. Aur complete kya, hum to humne to shuruaat hi ki hai, abhi to sirf 200 hue hai. I think we have to go miles and thousands and 1500 times. So I would want to thank the makeup, hair, the production team, the technicians, the DOP, the director on board, Vijay, and everybody. Thank you so much for making it successful. All my co-actors, Yash, Siddhant, Sapna, BG, I, thank you so much. It couldn't have been possible without all of us being together. Agar hum sab saath hote hain to hi kaam acha ho pata hai, nahi to akele to dhaal bhi niche gir jati hai. So I think जैसे हमारे आधार हैं, हमारा पिलर है सर जिनकी बात हम कर रहे थे, वैसे ही उनकी आधार है रेखा मैम, और शायद उनके साथ ही रह रहे कर पूरी जर्नी कंप्लीट हो रही है. सो थैंक यू सो मच मैम फॉर बीइंग देयर, एंड थैंक यू फॉर and being a part of this 200 episode, because जो आप दिखाएंगे वही लोग देख पाएंगे और हमारी खुशी वहां तक पहुंच पाएंगे. थैंक यू सो मच. सिंगल रूम बैठा और हम एक एक को पकड़ेंगे, है ना, मैं तो गुच्छे में नहीं करेंगे. अब कितने लोग तो कौन जलाएगा? नहीं नहीं वेट हम लोग को केक कटिंग थोड़ा चाहिए. Before blowing it off, let me go for miles and miles. And
1 2 3 बुझाओ चलो ना आप केक काटें चलो एक एक नेहा और दो बच्चे जीरो जीरो बच्चे एक ही एक ही चार बेटा इसको इसको बात एक वो वाला काटें हैप्पी बर्थडे आई थिंक फीलिंग इज स्पीचलेस शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता इन शब्दों को बिकॉज दिस इज़ एज नॉर्मल एज दैट दैट वी डोंट एक्सपेक्ट आज के टाइम में शोज़ आर वेरी अनप्रडिक्टेबल लोगों को क्या पसंद आता है हम क्या करते हैं बट हम ऐसा शो बना रहे हैं जो हम अपने कन्विक्शन से जहाँ द मेकर्स आर मेकिंग इट इन अ वे कि वो अपने कन्विक्शन से बना रहे हैं हम ऑफकोर्स ऑडियंस के लिए बनाते हैं उस मुद्दे को नज़र रखते हुए बनाते हैं बट आई थिंक इट्स अ ग्रेट फीलिंग फर्स्ट ऑफ ऑल कमिंग बैक टू द नॉर्मल थिंग वॉट यू आस्ट मी बहुत अच्छा लग रहा है कि हम 200 एपिसोड कम्प्लीट कर चुके हैं और फिर भी ऐसा लगता है कि हमने बस शुरुआत की है सो डेफिनेटली कहना चाहेंगे आपके तो हम बहुत सारे जलवे देखे हैं आपकी दुल्हनिया से यहाँ तक रिश्तों में तो यू नो हमेशा कट्टी बट्टी होती रहती है हाँ नहीं नहीं मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ हम सब लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं कोई भी माइलस्टोन जब आता है तो वो हमें और ज़्यादा प्रोत्साहित करता है कि हम और अच्छे से काम कर सकें एंड और बड़े बड़े माइलस्टोन्स को हम टारगेट कर सकें तो अभी हमने 200 एपिसोड को अभी अचीव किया है और मेरे दिमाग में अभी 1000th एपिसोड का केक जो है मुझे दिखाई दे रहा है अभी से तो जैसे हम लोग वो 1000th एपिसोड का केक काटेंगे हाँ और क्या बिल्कुल है ना 1000th एपिसोड का केक काटना है ना तो अभी मुझे वो दिखाई दे रहा है एंड आई एम रियली वेरी हैप्पी कि हम सब लोग साथ में हैं और हम लोगों की बॉन्डिंग एक्चुअली में बहुत स्पेशल है देखिए डिफिकल्ट टाइम्स जो है बहुत कुछ सिखाता है सो हुआ ये कि कोविड के टाइम पर हम सब लोग गुजरात गए थे शूट करने के लिए 2 महीने के लिए वी वर देयर एंड 2 महीनों में यू नो एक स्पेशल सी बॉन्डिंग बन गई हम सब की एंड राइट फ्रॉम आर प्रोड्यूसर श्री अरविंद बब्बल जी वहाँ से लेकर के हमारे बॉटम तक स्पॉट बॉयज थे उन सब के साथ एक अलग सी बॉन्डिंग है ये लाइफ टाइम के लिए हम लोग ट्रेजर करेंगे सो मैं प्रे करता हूँ कि हम लोग अच्छे से काम करते रहें और आप लोग का प्यार मिलता रहे बाकी हमारे बताएंगे कि हम 1000 एपिसोड पर जरूर यहाँ प्रेजेंट करेंगे और जरूर केक कटिंग करेंगे आई विश कि ऐसा हो जी कांग्रेचुलेशन 200 एपिसोड आप बताइए कि क्या फील करते हैं आप 200 एपिसोड
मैंने जो बोलना था इन्होंने बोल ही दिया ऑलरेडी तो मैं रिपीट नहीं करना चाहूँगा, बस जैसे कि नॉस्ट्रोडेमस, जो हमारे नॉस्ट्रोडेमस है आज के ज़माने के, उन्होंने बोल दिया 1000 एपिसोड की उन्होंने एक प्रेडिक्शन की है, तो ज़रूर उसका इंतजार रहेगा. द जर्नी हैज़ बीन ग्रेट, लाइक यू सेड, वी ऑल बॉन्डेड लाइक अ फैमिली. तो इट फील्स लाइक नेहा सेड अर्लियर दैट जस्ट फील्स लाइक अ बिगिनिंग राइट नाउ. तो मेनी मेनी मोर माइलस्टोन्स टू गो अहेड एंड लाइक आई सेड 200 इज जस्ट द फर्स्ट स्टेप एंड मोर देन लेट्स नॉट टॉक नंबर्स हियर. इम्पॉर्टेंट ये है कि शो लोगों को पसंद आ रहा है एंड एक अच्छा पॉजिटिव फीडबैक आ रहा है उसको लेके, सो दैट इज मोर इम्पॉर्टेंट. वी आर थ्राइविंग टू मेक श्योर दैट पीपल लव द शो एंड देन लेट गॉड ऑलमाइटी एंड द ऑडियंस डिसाइड हाउ लॉन्ग वी गो, बट एज लॉन्ग एज वी आर ऑन एयर वी शुड बी एंटरटेनिंग, दैट्स द टारगेट. एक आखिरी सवाल मेरा सिर्फ आप लोगों से ये है, यू नो रिश्तों में कट्टी बट्टी होती रहती है, चाहे वो कोई भी रिश्ता हो, चाहे वो माँ बाप का रिश्ता हो, भाई बहन का हो, सास बहू का, कोई भी हो, तो कोई ऐसा इंसिडेंट जो आप शेयर करना चाहेंगे रिश्तों में कट्टी बट्टी, रियल लाइफ कुछ भी, पर आप मानती हैं कि रिश्तों में कट्टी बट्टी चलते रहना चाहिए, होते भी रहना चाहिए? आई थिंक हम कितने एग्जांपल्स दें दैट विल बी एंडलेस, बिकॉज हम सबके घर परिवार हैं. वी ऑल थ्री आर मैरिड, इनफैक्ट हमारे शो में मैक्सिमम पीपल आर ऑल मैरिड, तो सबके ज़िंदगी में चीज़ें होती रहती हैं. सो दर इज़ नथिंग लाइक एन इंसिडेंट दैट यू पिकअप, बिकॉज हमारा शो ऐसा है जो हम डेली लाइफ से पिकअप इंसिडेंट पे ही काम करते हैं. तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, लेकिन कौन सा आई डोंट नो. झगड़े होते हैं ऑफकोर्स, हस्बैंड वाइफ में झगड़े होते हैं, फिर वापस मनाते हैं. एंड या बच्चे, इन दोनों के बच्चे भी हैं, तो दे वुड बी एबल टू से बेटर के बच्चों के साथ. हमारे साथ रिश्तों के बारे में कुछ कहिए. बिल्कुल, जो कट्टी बट्टी होती है बहुत सारे हुआ है. So I think I have really found a great friend when it comes to Yash, क्योंकि जैसा कि शो में दिखाया गया है कि he is a friend and he is a friend who is forever types. So I think I feel the same for him. He is a happy factor around me. So I feel very very nice around him. Siddhant has been always like a, you know, he'll keep guiding me all the time कि क्या सही है क्या नहीं है. तो it is always, you feel protected when you're doing a scene that you're not good goofing up with anything. तो वो check रखता है and that helps everything around. And of course we all are friends. So I think काफी diplomatic में आप निकल गए. आप देखिए ये बताने वाले हैं कि जो तो रिश्तों में कट्टी बट्टी चलती रहती है. जब भी वे बाहर जाती हैं हमेशा मुझे प्रॉमिस करती हैं कि मिठाई का डब्बा लेके आएंगी. मैंने बोला था ना ये. तो अब उसका क्या जवाब है ये बता सकती हैं? अब देखो हम दोनों ही बिहार से हैं, तो अब मैं इनके लिए मिठाई लाऊं या ये मेरे लिए? वैसे इन्होंने मुझे कुछ प्रॉमिस किया था, ही इज गोना गिफ्ट मी समथिंग. अब मैं उसका नाम नहीं लेना चाहती. नहीं, क्या नहीं, मैं नहीं, नहीं मैं नहीं लेना चाहती, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि वो गिफ्ट मेरे पास आ जाए, उसके बाद में उनको मिठाइयाँ एंड ऑल दैट. बट हम दोनों की मिठाइयाँ सेम है. हम वी बोथ कम फ्रॉम द सेम स्टेट. सो आई थिंक देयर इज नथिंग न्यू दैट यू वांट टू गेट आउट ऑफ. चलिए सर, बट्टी करने का बहुत ही सिंपल. बट्टी के बारे में, ये बट्टी के बारे में बताता हूँ. बट्टी की तो बात हो गई, बट्टी में क्या ये जो है मिठाइयां ला दीजिए. नहीं, बट्टी के लिए देखिए, ये ब्रोमांस जो हमारा चलता है ना यहाँ, हम दोनों इसके बारे में बात करते हैं ना. तो कट्टी इस साइड है, बट्टी लेकिन इस साइड है. हम दोनों हमेशा साथ में एकदम कैसे क्या बोलेंगे, राम लक्ष्मण जैसे या कुछ उस तरीके के हमारे राइट वर्ड. तो कट्टी अगर इधर है तो बट्टी इधर है. बिल्कुल. चलिए सर, टाइम की थोड़ी प्रॉब्लम, इसलिए थैंक यू सो मच. थैंक यू.